We want to welcome you to this interesting program titled The Holy Land. The Holy Land, yani Pavitra Bhumi ke is dilchasp program mein hum aapka swagat karte hain. It's always exciting to see how God has moved in the Holy Land and how God is moving even now. And we are discovering this from this program titled The Holy Land. Ye baat to bahut hi adbhut hai ki kaise Parmeshwar ne is Pavitra Bhumi mein kaam kiya aur kaise Parmeshwar abhi bhi is Pavitra Bhumi mein kaam kar rahe hain. और इस होली लैंड प्रोग्राम के माध्यम से हम इन्हीं सारी बातों को देखते हुए आ रहे हैं। The Bible to me is a very amazing book. मेरे लिए बाइबल तो सच में बहुत ही अद्भुत ऐसी किताब है। As you read, the Bible will speak to you. जैसे आप इसे पढ़ते जाएंगे, बाइबल आपसे बातें करने लगेगी। There are several books you can read, but you will never find the book speaking to you. आप बहुत सी दूसरी किताबें पढ़ सकते हैं, लेकिन आप कभी नहीं पाएंगे कि उन दूसरी किताबों ने आपसे बातें की हो। Bible is the only book which will speak to you. Bible ही एकमात्र किताब है जो आपसे बातें करेगी, जो आपको बताएगी। You can find answers to various solutions in the Bible. आप Bible में अलग-अलग समस्याओं के लिए अलग-अलग हल देख सकते हैं। You can also find what's the mind of God. और साथ साथ में आप ये भी पाएंगे कि परमेश्वर का मन क्या है। Last few weeks we've been studying the book of Revelation. पिछले कुछ हफ्तों से हम प्रकाशित वाक्य की किताब पर अध्ययन कर रहे हैं। And as we start and study the book, I have learned so many new things as we have discovered many things about the mind of God. जैसे कि मैंने इस किताब का अध्ययन करना शुरू किया, मैंने स्वयं यहाँ पर बहुत सी नई बातों को जाना, बहुत सी नई बातों को मैं समझ पाया और खास करके परमेश्वर के मन के बारे में मैं यहाँ पर जान पाया हूँ। One fact which I understand about the mind of God is परमेश्वर के मन के बारे में एक सच्चाई जो मैं समझ गया हूँ वो ये है। When God wants to tell or communicate His mind to His people, He will use anyone to do that job. जब परमेश्वर ये निर्णय लेते हैं कि वो अपने मन को या अपने विचारों को किसी के ऊपर प्रकट करे, तो इस परमेश्वर की इच्छा को पूरी करने के लिए वो किसी का भी उपयोग कर सकती हैं। So no one seeing this program should ever feel that I am not worthy. इसलिए इस प्रोग्राम को देखने वाले व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हो, आप ये मत सोचिए कि मैं योग्य नहीं हूँ। Because God's ways are different from the way you and I think. क्योंकि जिस तरह से आप और मैं सोचते हैं, परमेश्वर का मार्ग तो उससे बिल्कुल अलग है। Apostle John here is chosen from Patmos Island to reveal God's mind to the seven churches. And guess what? John is himself chained in Patmos Island. यहाँ पर प्रेरित यूहन्ना को परमेश्वर ने चुना, जो कि पतमोस के टापू पर था, कि उसके द्वारा सात कलीसियाओं को वो संदेश दे। और यहाँ पर देखिए, पतमोस टापू पर यूहन्ना स्वयं कैद था। So even in that circumstance, God chooses a person called Apostle John to reveal his mind. यहाँ तक कि ऐसी परिस्थिति में परमेश्वर प्रेरित यूहन्ना को चुनते हैं कि अपने मन को उस पर प्रकट करे। But what is also interesting to me is, look at the sincerity in which Apostle John reveals the facts. मेरे लिए ये बात तो सच में बहुत ही दिलचस्प है कि प्रेरित यूहन्ना कितनी सटीकता से, कितनी ईमानदारी से ये सब बताता है। In fact, if you go deeper, Apostle John never records a statement that take me out of this jail or this situation from Patmos Island. अगर आप इसका गहराई से अध्ययन करें, तो किसी भी जगह पर आप ये नहीं पाएंगे कि प्रेरित यूहन्ना ने परमेश्वर से विनती की होगी कि प्रभु मुझे इस पतमोस के टापू से या मुझे इस कैद से छुड़ाइए। What was important for Apostle John was to just understand God's mind. प्रेरित यूहन्ना के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात तो यही थी कि वो केवल परमेश्वर के मन को समझ ले। Every time when you and I pray to God or when you and I approach God, we always go without problems. जब भी हम परमेश्वर के पास जाते हैं, आप और मैं परमेश्वर के पास जाते हैं, तो हमेशा अपनी समस्याओं को लेकर उसके सामने जाते हैं। We always tell our sad story to God. हम हमेशा अपनी दुख की कहानी परमेश्वर के सामने बयान करते हैं। But whereas God wants to come to us and tell what is in his mind. जबकि देखिए, परमेश्वर हमारे पास में आकर हमें बताना चाहते हैं कि परमेश्वर के मन में कौन सी बातें हैं। So if we are patient and if we allow God to speak to us, God will use us to be a great instrument in this earth. और इसीलिए अगर हम धीरज रखते हैं और अगर हम परमेश्वर को अनुमति दे, तो परमेश्वर इस पृथ्वी पर अपने बहुत बड़े साधन के रूप में, जरिया के रूप में हमारा उपयोग करेंगे। Your purpose and the God's purpose for creating you gets matched. आपका उद्देश्य और परमेश्वर ने आपको किस उद्देश्य के लिए बनाया है,
ये दोनों एक साथ मिल जाते हैं। Because God knows your problems. क्योंकि परमेश्वर आपकी समस्या को जानते हैं। You don't have to remind God with your problems. आपको अपनी समस्या बताकर परमेश्वर को याद दिलाना नहीं पड़ेगा। So when we go to God's presence, go with understanding that God reveal your mind to us. इसलिए जब हम परमेश्वर के पास जाते हैं तो हमें इस तरह की समझ रखनी है और ये कहना है कि परमेश्वर आपके मन में जो भी है वो हम पर प्रकट कीजिए। In the last episode we saw about the 24 elders. पिछले एपिसोड में हमने 24 प्राचीनों के बारे में देखा है। We saw that they are not angels, they are human beings like you and me who are seated near the throne. हमने ये देखा कि वो कोई स्वर्गदूत नहीं है लेकिन वो तो मनुष्य हैं, हमारे जैसे मनुष्य जो सिंहासन के आसपास बैठे हैं। We also saw about the glory, the splendor of God. और हमने परमेश्वर की महिमा, परमेश्वर के प्रताप को भी देखा है। We saw that God's splendor and glory can't even be described. हमने ये भी देखा कि परमेश्वर का जो प्रताप है, उसकी जो महिमा है, उसको हम बयान भी नहीं कर सकते हैं। हमने ये देखा है। We also understood the main importance of a seal. और हमने ये भी देखा है कि मोहर का जो महत्व है वो क्या होता है। Why a seal is so important in this document? इन सारे दस्तावेजों में मोहर क्यों इतनी महत्वपूर्ण होती है। We also saw that Apostle John was weeping and crying because there is no one in earth and in heaven ready to come and open the seal. हमने ये भी देखा कि प्रेरित यूहन्ना यहाँ पर रो रहा है क्योंकि उसने देखा कि न पृथ्वी पर और न ही स्वर्ग में ऐसा कोई है जो कि आकर इस मुहर को खोल सकता है। We also found an elder who comes and tells John, "Don't weep." Because there is one worthy to open the seal. हमने ये भी देखा कि एक प्राचीन यूहन्ना के पास में आकर ये कहता है कि यूहन्ना तू मत रो क्योंकि एक है जो इन मुहरों को खोल सकता है। And that person who's worthy is none other than Jesus himself who comes from the tribe of Judah. और ये जो योग्य व्यक्ति है वो और कोई नहीं लेकिन स्वयं प्रभु यीशु है जो कि यहूदा के गोत्र से आते हैं। Why do we say that he is worthy? और हम क्यों कहते हैं कि वो योग्य हैं? Because he was the one who sacrificed his life for you and me. क्योंकि वही है जिसने आपके और मेरे लिए अपने जीवन का बलिदान किया। But as we closed last program, I gave a small note saying why the seven seals. और पिछले प्रोग्राम के अंत में मैंने आपको आखिर में इस तरह से बताया कि हम देखेंगे कि ये सात मुहरें ही क्यों हैं। Join me today as we discover why the seven seals and let's get more deeper in understanding the book of Revelation. तो आइए, जैसे हम देख रहे हैं कि सात मुहरें ही क्यों हैं, तो पवित्र शास्त्र की इस प्रकाशित वाक्य की किताब का अध्ययन करने के लिए आप हमारे साथ इस प्रोग्राम में जुड़ जाइए। Now let's find out the detail about the seven seals. तो चलिए अभी सात मुहरों के विवरण के बारे में हम देखते हैं। Now the practice of sealing documents was more than one seal was widely spread among the Roman emperor. किसी दस्तावेज पर एक से ज्यादा मुहर लगाने की जो प्रथा थी वो तो खास करके रोमी साम्राज्य में सबसे ज्यादा फैली थी। And the seven seals just describe the culture in which the Roman government operated. और ये जो सात मुहरें हैं, ये उस परंपरा को दर्शाती हैं कि रोमी सरकार कैसे काम किया करती थी। But why seven in number? लेकिन सात नंबर ही क्यों? Fundamental ancient and Old Testament idea of symbols of the seven is fullness, completeness and perfection. पुराने नियम में ये सात जो नंबर था, सात का जो आंकड़ा था, ये किसी बात को दर्शाता था। ये तो परिपूर्णता को और पूरे सिद्ध होने को, या कहिए कि पूरी तरह से ये अपने आप में परिपूर्ण है, ये दर्शाता था। In the Old Testament, we also see seven as a function of a sacred number of the constant covenant between God and the creation. हम ये देखते हैं पुराने नियम में कि परमेश्वर और सृष्टि के साथ में परमेश्वर की जो वाचा है उसमें ये सात आंकड़ा बार बार इस तरह से दिखाई देता है। The seven also denotes divine totality. सात आंकड़ा अलौकिक परिपूर्णता को दर्शाता है।
The number 7 plays a very important part in the book of Revelation and it is used 56 times in this book alone. 7 number jo hai ye to prakashit vakya ki kitab mein bahut hi mahatvapurna hai aur is ek kitab mein ise 56 bar bataya gaya hai. In the Old Testament the horn stands for strength or power. Purane niyam mein jaise singh jo hai wo to bal aur samarth ko darshata hai. For the Egyptians God is like horns of a wild ox. Now this is found in Numbers chapter 23 verse 22. Ginti adhyay 23 vachan 22 mein hum dekhte hain ki misriyon ke liye ye jo singh hai, misri log yahan par is tarah se mante hain ki parmeshwar to jangli sand ke singh ke jaise hain. And in such a way the horn is used symbolically in Revelation. Isi tarah se ye jo singh hai prakashit vakya mein darshane wali cheez ke roop mein upyog kiya gaya hai. Seven horns denote the fullness of power or its omnipotence. Saat jo singh hai wo is baat ko darshate hain ki wo apni samarth mein paripurna hai ya hum keh sakte hain ki ye to sarvashaktiman hai. The opening of the seven seals is found in two vivid installments. Yahan par saaton mohron ka khola jana दो अलग अलग भागों में हम देख सकते हैं. So the four seals can be classified as one package. इसे हम कह सकते हैं कि चार मोहर ये पहले एक पैकेज में हैं. And the three another package. और बाकी तीन जो मोहरे हैं वो दूसरे पैकेज में हैं. The opening of the first four seals lead into the four scene of the four horses. यहाँ पर पहले चार जो मोहरे खोले जाते हैं वो तो चार अलग अलग घोड़ों के चित्र में हमें लेकर आते हैं. Now the next package of the three seals talk more about the approaching times or the end times. और अगले जो तीन मोहरे हैं वो तो आने वाले समय के बारे में या कहिए जो अंतिम समय है उसके बारे में हमें ज्यादा समझा कर बताते हैं. That's why I always say Revelation is a book which talks about all what happened and also what is going to happen. और इसलिए मैं अक्सर कहता हूँ कि प्रकाशित वाक्य एक ऐसी किताब है जो हमें बताती है कि अब तक क्या हुआ और ये भी बताती है कि क्या होने वाला है. At the opening of the first seal, John hears a living being speak in a voice of thunder. जैसे पहली मुहर खोली जाती है तो यूहन्ना उस चार प्राणियों में से एक का गर्जन का शब्द सुनता है. Come, this must certainly be the first of the living beings, the one which looks like lion, because the voice like thunder is very appropriate for a lion. और जब हम इस दृश्य को देखते हैं तो मेरा ये अनुमान है कि ये जो गर्जना का शब्द है ये तो निश्चय ही उस सिंह के जैसे दिखने वाले प्राणी से आया होगा क्योंकि गर्जना का शब्द उसी से होता है. It also calls for a white horse whose rider had a bow and a crown. It was all given to him. ये एक श्वेत घोड़े के बारे में बताता है और उसका सवार धनुष लिए हुए है और उसे एक मुकुट दिया गया है और वो जय करता हुआ निकला. The white horse is the symbolic of a conqueror. ये जो सफेद घोड़ा है ये जयवंत को दर्शाने वाला है. A Roman general would ride a horse, a white horse in particular, to celebrate a triumphant victory, which is after he has won the victory, he rides on the white horse. रोमी जो जनरल हुआ करते थे वो किसी युद्ध में जीत जाने के बाद में अपने विजय का उत्सव मनाने के लिए वो सफेद घोड़े पर सवारी किया करते थे. In this dramatic presentation, Apostle John is shown in symbolic language the victorious spreading of the gospel in the world. यहाँ पर इस नाटकीय तरीके से प्रेरित यूहन्ना बताता है कि किस तरह से सुसमाचार को बहुत ही विजयी रूप में पूरे संसार में फैलाया गया, किस तरह से सुसमाचार हर जगह फैलाया गया. The rider on the white horse seemed to symbolize Christ's kingdom and its gradual reaching of the world through the preaching of the gospel. ये जो सफेद घोड़े का सवार है ये तो मसीह यीशु के सुसमाचार का धीरे धीरे पूरे संसार में प्रचार किया जाएगा और यीशु का सुसमाचार पूरे संसार में फैलता चला जाएगा इसको दर्शाने वाला है. Now let's understand the second seal. अब चलिए दूसरी मुहर को यहाँ पर हम समझते हैं. At the breaking of the second seal, Apostle John hears the second living being who calls for a fiery red horse. जब दूसरी मुहर खोली जाती है तो प्रेरित यूहन्ना देखता है कि एक घोड़ा निकला जो लाल रंग का था. The living being, probably the one having the appearance of a calf, as the calf is a symbol of sacrifice and fits nicely with the context of the seven. और ये जो शब्द है दूसरे प्राणी की ओर से सुनाया गया वो तो शायद बछड़ा होगा क्योंकि ये जो बछड़ा है
ये इस चित्र को या कहिए बहुत ही सही तरीके से दर्शाने वाला है, क्योंकि जो बछड़ा है वो तो बलिदान का चिन्ह होता है। Now the rider of this horse was given to take peace from earth in order that they might slay one another, and a great reward was given to him. इस घोड़े के सवार को यह अधिकार दिया गया कि पृथ्वी पर से मेल उठा ले ताकि लोग एक दूसरे का वध करें, और उसे एक बड़ी तलवार दी गई है। Understand very clearly, Jesus is the Prince of Peace. याद रखिए, प्रभु यीशु मसीह शांति के राजकुमार हैं। The Bible refers to him as the Prince of Peace. बाइबल प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताती है कि वो तो शांति के राजकुमार हैं। But now look at this context which is recorded in Revelation. लेकिन अब यहाँ पर प्रकाशित वाक्य में ये जो लिखा है, इस संदर्भ को आप देखिए। Now in this context, Jesus clearly states that his mission was not to bring peace but a sword. यहाँ पर स्पष्ट रीति से यीशु बताते हैं कि यीशु का मिशन यहाँ पर शांति लाना नहीं था, लेकिन तलवार लाना था। Now the context also denotes the symbolizes the opposition and division within our people. अब ये जो वचन का संदर्भ है, ये इस बात को भी दर्शाता है कि हमारे अपने लोगों के बीच में मतभेद होगा, अलग अलग गुट बनेंगे। Now I am talking only what is there in the book of Revelation. मैं बस यहाँ पर ये बता रहा हूँ कि प्रकाशित वाक्य की किताब में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। And there are several writers who have interpreted Revelation. I am just taking notes from the several key writers who are understanding the Revelation and giving us a clear clarity on what Revelation is all about. प्रकाशित वाक्य की किताब पर बहुत से लेखकों ने लिखा है, और इसमें से जो मुख्य लेखक हैं, उन्हीं का मैंने अध्ययन किया है, और उनमें से कुछ बातों को मैंने यहाँ पर लिया है, और उन्हीं बातों में से मैं आपको यहाँ पर प्रकाशित वाक्य की किताब को समझा कर बता रहा हूँ। Now all of this denotes strongly that the rider on the second horse symbolizes the punishment for certain people. ये सारी जो बात है केवल एक ही बात दर्शाती है कि लाल घोड़े पर जो सवार है वो तो कुछ लोगों पर जो दंड आने वाला है उसे दर्शाता है। The second horse follows the first. ये जो दूसरा घोड़ा है ये पहले घोड़े के बाद में आता है। Now it means there's a sequence. यहाँ पर देखिए, इसका मतलब है कि ये क्रमबद्ध तरीका है। So wherever the gospel is preached and it has been accepted, immediately after that persecution will follow. यानी जहाँ कहीं भी सुसमाचार प्रचार किया जाएगा, सुसमाचार स्वीकार किया जाएगा, तो उसके तुरंत बाद वहाँ पर सताव शुरू हो जाएगा। Now Christ himself with the royal crown as his head will come with a sharp sword and bring judgment on those who resist the gospel and who treat his faithful people unjustly. यहाँ पर मसीह यीशु स्वयं उस जगह पर आएंगे जो कि अन्याय करके प्रभु यीशु मसीह के लोगों को सताने वाले लोग हैं। प्रभु यीशु मसीह तुरंत आकर उनका न्याय करेंगे। यही इसके बारे में ये जो लाल घोड़ा है इस बात को दर्शाता है। Now I am not saying this, the Bible is saying it, Revelation is saying it. देखिए, ये मेरे शब्द नहीं है, मैं इसे नहीं कह रहा हूँ, बाइबल इसे बता रही है, प्रकाशित वाक्य ये कहता है। Now let's move on to the third seal. तो चलिए अभी तीसरी मुहर की ओर आगे बढ़ते हैं। At the breaking of the third seal, Apostle John hears the third living being, most likely the one having the face like a man, who calls for a black horse. और तीसरी मुहर के खोलते ही प्रेरित यूहन्ना यहाँ पर तीसरे प्राणी को ये कहते हुए सुनता है, और अनुमान लगाया जाता है कि ये तो ऐसा है जिसका मुंह मनुष्य का सा था, और वो काले घोड़े को बुलाता है। The rider on this horse holds a balance in his hand. और ये जो काले घोड़े पर सवार है वो व्यक्ति अपने हाथ में तराजू लिए हुए है। Now the balance points to a time of shortage of food when the basic commodities of life are measured out at greatly higher price. अब ये तराजू जो है, इसका जो चिन्ह है, ये ऐसे कमी घटी के समय के बारे में दर्शाता है जहां पर मनुष्य की जो बुनियादी जरूरतें हैं वो भी बहुत बड़ी कीमत पर तौल तौल कर दी जाती है। In fact, the scene also depicts a great famine indirectly. या कहिए कि दूसरे तरीके से ये जो चित्र है ये तो बड़े अकाल को भी दर्शाने वाला चित्र है। Now a voice denotes the great scarcity in terms of a quarter of a wheat for a dinar and three quarters of barley for a dinar. यहाँ पर हम देखते हैं कि वो उस प्राणी को ये कहते हुए सुनता है, उसका ये शब्द सुनता है कि दिनार का सेर भर गेहूं और दिनार का तीन सेर जौ, यानी यहाँ पर अकाल के बारे में बता रहा है।
Now let me explain this a little better. चलिए मैं इसे बेहतर तरीके से समझाकर बताऊं। The quarter of a wheat was approximately a daily amount food for an average person. सेर भर गेहूं या जो आटा है, ये तो सामान्य व्यक्ति के लिए एक दिन का भोजन है। Now the person had to spend a dinar is full day's wages. यानी एक दिनार में से खरीदना मतलब ये तो उस मनुष्य की पूरे दिन भर की कमाई है। He had to spend or work for a day to pay or to purchase enough wheat only to survive. उसे पूरा दिन भर काम करना है ताकि वो इतना गेहूं या आटा खरीद सके जिससे उसका एक दिन का भोजन हो सके और वो जीवित रहे। Now he also had an option there. यानी यहाँ पर इसके पास दूसरा भी पर्याय है। He could spend his whole wages on a much cheaper, inferior barley to feed himself and his family. या फिर वो जो सेर भर जौ है, यानी जो कि उसके आटे से कम कीमत की है, वो उसे लेकर अपने परिवार को भी खिला सकता है। Now this all illustrates there was a severe or there will be a severe acute food shortage. ये इस बात को दर्शाता है कि निश्चय ही बहुत ही गंभीर परिस्थिति आएगी जहां पर भोजन वस्तु की बहुत कमी रहेगी। In the ancient world, a shortage of bread was regarded as a sign of serious famine. प्राचीन संसार में इस तरह से भोजन वस्तु की जो कमी है, वो तो बहुत ही गंभीर अकाल के बारे में बताती है। Now the rider of the black horse must represent symbolically a spiritual famine to the word of God. यहाँ पर ये काले घोड़े का जो सवार है, ये इस बात को दर्शाता है कि उस समय परमेश्वर के वचन का गहरा अकाल पड़ेगा। Please understand, God is also talking about a spiritual famine coming. आप इस बात को समझ लीजिए कि परमेश्वर यहाँ पर बता रहे हैं कि आत्मिक अकाल भी आने वाला है। So this could be even more serious than the shortage of food. ये तो भोजन वस्तु की कमी से भी बहुत ज़्यादा गंभीर होने वाला है। Now the prophecy of Amos suggests that the famine can be spiritual. यहाँ पर आमोस की जो भविष्यवाणी है, इस तरह से बताती है कि ये जो अकाल है ये तो आत्मिक भी हो सकता है। ये प्रॉफिट आमोस रिकॉर्ड्स अ वेरी पावरफुल स्टेटमेंट व्हिच विल एक्सप्लेन व्हाई दिस रिवेलेशन कॉन्टेक्स्ट इज सो इम्पोर्टेंट नाउ। भविष्यवक्ता आमोस यहाँ पर बहुत ही गंभीर तरीके से इसके बारे में बताते हैं, जिसके कारण हम समझ सकते हैं कि प्रकाशित वाक्य में ये जो बताया है ये क्यों इतना महत्वपूर्ण है। नाउ द प्रॉफिट सेज दैट द फैमिन इज नॉट जस्ट फॉर ब्रेड एंड वाटर बट रादर फॉर हियरिंग ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड। आमोस भविष्यवक्ता इस तरह से कहता है कि ये जो अकाल है ये केवल पानी और रोटी का ही नहीं, लेकिन ये तो परमेश्वर के वचन को सुनने का भारी अकाल है। Now note that and take that very seriously. आप इस बात की ओर ध्यान दीजिए और इस बात को आप बहुत ही गंभीर रूप से देखते चले जाइए। If the black horse or the third seal is opposite to the white horse of the first seal, which symbolizes the proclamation and preaching of the gospel. अब ये जो काले घोड़े की जो बात है, ये तो पूरी तरह से विरोधी बात है उन सारी बातों की जो कि पहले घोड़े ने यानी सफेद घोड़े ने किया, जो कि यहाँ पर सुसमाचार के प्रचार के बारे में बताता है। काला घोड़ा उसके बिल्कुल विपरीत है। The opening of the third seal portrays a spiritual famine. तीसरे मोहर के खुलने से हम यहाँ पर देखते हैं कि आत्मिक अकाल पड़ गया। I repeat, a spiritual famine. मैं फिर से दोहरा कर कहूं कि ये आत्मिक अकाल है। Grain would symbolize of God's word. भोजन वस्तु जो है ये परमेश्वर के वचन को दर्शाती है। Now the word of God, as we all know, is the bread of life, and it also symbolizes Jesus himself. जैसे कि हम सब जानते हैं कि परमेश्वर का वचन जो है ये तो जीवन की रोटी है और ये स्वयं यीशु को दर्शाता है। This famine is not total, however. ये जो अकाल है यहीं पर इस तरह से खत्म नहीं हो रहा है। The wine symbolizes God's gracious salvation in Jesus Christ. दाखरस जो है वो परमेश्वर का उद्धार जो यीशु मसीह में है उसके बारे में दर्शाता है। Oil stands for the Holy Spirit. और तेल जो है ये पवित्र आत्मा को दर्शाता है। It suggests that even though there may be shortage of God's word in the world, that the gospel message hidden from the people, the Holy Spirit is still at work and will work. ये इस बात को बताता है कि हालांकि परमेश्वर का वचन इस संसार में बहुत ही कम होगा, लेकिन फिर भी परमेश्वर का जो पवित्र आत्मा है और परमेश्वर का जो उद्धार का काम है वो तो इस संसार में होता चला जाएगा, वो इस संसार में निरंतर बढ़ता चला जाएगा। Now it will work to make salvation available for you and me. अब ये काम करते चले जाएगा ताकि उद्धार आपके और मेरे लिए उपलब्ध हो। Now the Holy Spirit will be at work
क्रिएटिंग मोर अपॉर्चुनिटीज फॉर सैल्वेशन फॉर आवर पीपल। पवित्र आत्मा यहाँ पर और ज्यादा अधिक काम करेगा ताकि लोगों के लिए उद्धार पाने के अवसर और ज्यादा मिल सके। Even if we perish, the Holy Spirit will still come and accomplish His work. चाहे हम नाश भी हो जाए तो भी पवित्र आत्मा आकर अपने काम को पूरा करेगा। Thus, whatever and wherever the scene of the opening of the third seal takes place, the text makes clear that despite the fact that the word of God might be somewhere absurd, God is still at work. His salvation is still available for everyone. चाहे कुछ भी हो जाए, तीसरी मोहर इस बात को दर्शाती है कि परमेश्वर का वचन जो है वो तो बहुत ही कम मिलेगा, लेकिन फिर भी परमेश्वर का पवित्र आत्मा काम करते चली जाएगा, वो कहीं ना कहीं काम करते चली जाएगा और लोगों के लिए उद्धार उपलब्ध होगा, लोग उद्धार प्राप्त कर सकेंगे। All this explains God's love for His people. ये सब कुछ परमेश्वर का अपने लोगों के लिए जो प्रेम है उसे दिखाता है। God has created you and me. परमेश्वर ने आपको और मुझे बनाया है। He knows how to manage and how to solve your problem, and because He is the one who created and formed you. परमेश्वर ही है जो हमारी सारी समस्याओं को जानते हैं, क्योंकि इसी परमेश्वर ने आपको और मुझे बनाया है और वो हमारी सारी समस्याओं को हल करना जानते हैं। And the manual is the Holy Bible. और ये जो हस्तलेख है, ये तो पवित्र बाइबल है। When you read the Bible, you will understand how God speaks and how you can speak to God. और जब आप बाइबल पढ़ते हैं, तो आप इस बात को समझ सकते हैं कि परमेश्वर आपसे कैसे बातें करते हैं और आप प्रभु से कैसे बातें कर सकते हैं। Prayer is also talking and listening. प्रार्थना ये तो बातें करना और साथ साथ में सुनना भी है। Many people think prayer is only talking. बहुत से लोग ये सोचते हैं कि प्रार्थना तो केवल बातें करना है। As we read the book of Revelation, जैसे हम प्रकाशित वाक्य की किताब पढ़ते हैं, let's also read the book, pray and also hear God's voice. तो आइए हम इस किताब को पढ़ें, प्रार्थना करें और परमेश्वर की आवाज भी सुनें। In the next program, we'll understand about the next set of seals. अगले प्रोग्राम में हम बाकी जो तीन मोहरे हैं उसके बारे में देखेंगे। It's very exciting and interesting to understand that each seal has a meaning. ये तो बहुत ही दिलचस्प और रोमांचित करने वाली बात है कि हर एक मोहर का अपना अलग अर्थ है। Thank you for joining today and I'll see you soon next week same time to understand God's mind for you and me. आज हमारे साथ में जुड़ने के लिए धन्यवाद। अगले हफ्ते इसी समय हम फिर से इसी चैनल पर आएंगे और आपके और मेरे लिए परमेश्वर के मन में क्या है, इन बातों को हम जानेंगे, उसे हम समझेंगे।